जी फ्रेंड्स, मैं चाय लेके ले आई। देखो, आप देख सकते हो। आप देखो, अच्छी है ना। बैक माई यूट्यूब फैमिली, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। और देखो कितनी ज़्यादा विंटर पड़ रही है, और ऐसी विंटर में मैं आपके लिए वीडियो शूट कर रही हूँ छत पर। और देखो साथ ही साथ विंटर के साथ ठंडी हवा भी चल रही है, और काफ़ी ज़्यादा ठंड भी लग रही है। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए फिर भी वीडियो शूट कर रही हूँ। वो आज मेरे ये ब्लॉग है चाय के ऊपर, कि मैं गुड़ की चाय कैसे बनाऊंगी और कैसे उसमें दूध डालूंगी कि चाय नहीं फटेगी। और बहुत सी चाय बनाते हैं तो उसमें साथ में उबलते हुए तो चाय दूध डाल देते हैं तो उनकी चाय फट जाती है। देखो, मैं आपको उबलते हुए पे दूध भी डाल के दिखाऊंगी कि चाय फिर भी नहीं फटेगी, है ना फ्रेंड। और देखो, मैं छत का मेरे बैकग्राउंड है, मैं आपको सभी कुछ दिखा देती हूँ। पहले देखो, यहाँ पे है बाजार लगता है यहाँ पे, जहाँ मैं वीडियो शूट करती हूँ। देखो, ये छत पर मैं वीडियो शूट करती हूँ। छत का पीछे का बैकग्राउंड है जो आपको ये दिखा रही हूँ। देखो, हाँ, यहाँ पे लगता है थर्सडे को मार्केट में यहाँ पर सभी चीज़ मिल जाती हैं। और देखो, मैं आपको दिखाती हूँ अपने आसपास का सभी बैकग्राउंड छत का। यहाँ का देखो, ये मेरे छोटा सा प्यारा सा मेरा शहर है, ये जहाँ पे मैं रहती हूँ, है ना गाइस फ्रेंड। और देखो, मैं आपको आगे भी ले चलती हूँ, है ना। ओ ठंडी ठंडी पवन चलता है ये बदन, जी चाहता है बना लूं ठंड को अपना पवन। आहा हुआ ये कैसी हवा, ये ले चलते तुमको वहाँ। ये देखो मेरे घर का मैदान। हम आ चुके हैं जहाँ बनाएंगे हम गुड़ की चाय। और चाय बनाने के लिए मैंने सभी चीज़ें पहले ही रेडी करके रख ली। अगर मैं आपके सामने सभी चीज़ें रेडी करती तो ये मेरी वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाती, इसलिए मैंने सभी चीज़ें पहले ही रेडी कर चुकी हूँ। ओके, अब मैं आपको दिखाती हूँ चाय कैसे बनाती है। अब हम गैस को ऑन करते हैं। अब हम इस पर पानी रखते हैं। पहले हम इसको पानी बॉईल कर लें। अब हमारा पानी हो चुका है, बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें डालते हैं गुड़ को। अब इसमें ऐड करते हैं हम ये, इसमें है अदरक, इलायची, काली मिर्च, लौंग वगैरह। ये सभी चीज़ मैंने इसमें ऐड कर दी थी। पहले मैंने कूट के रखा था, तो मैंने आपको ये भी बता दिया है। अब इसमें डालते हैं चाय पत्ती। अब इसको चलाते रहेंगे हम। चलाने से हमारा गुड़ ये सब ये घुल जाएगा। आपको पता है जो ये ठंड का मौसम हो रहा है, तो मैंने सोचा कि मैं क्या चीज़ का ब्लॉग बनाऊँ। तो मेरे माइंड में आया कि मैं गुड़ की चाय बनाती हूँ। वैसे भी गर्म ठंडा मौसम हो रहा है इतना ज़्यादा, तो मैं सोच रही थी कि मैं गुड़ की चाय बना के अपने फ्रेंडों को बताऊँ, दिखाती हूँ अपने फ्रेंडों को। है फ्रेंड, आप भी बना के पीना। अगर लेकिन किसी को पसंद भी होती है गुड़ की चाय, किसी को नहीं होती है, बट मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है गुड़ की चाय ठंडी पीना। अब देखो, अब ये उबल चुकी है चाय, हमारी गुड़ की चाय उबल चुकी है। और ये दूध है, ये मैंने पहले बॉयल करके रख लिया था। अगर हम इसको ठंडा इसमें जैसे हम चाय उबलती हुई चाय में ठंडा दूध गेर देंगे तो चाय हमारी फट जाएगी। अब हम दूध को ऐसा करके डालेंगे, पहले उबाल लेंगे हम दूध को, उबाल के पहले उसमें डालेंगे तो दूध हमारा वो चाय हमारी नहीं फटेगी। देखो, देखिए आपको अब दिखाती हूँ मैं आपको पास में आके। देखो, आप देख सकते हो मेरी चाय बन चुकी है पूरी तरह से। आप देख सकते हो, देखो बिल्कुल भी मेरी चाय नहीं फटी है। देखो,
और पीने में तो और भी ज़्यादा टेस्ट आएगा इसमें, पीने में और भी ज़्यादा। देखो कलर भी कितना अच्छा आया है, वो पीने में बहुत अच्छी लगेगी। देखो बिल्कुल नहीं फटी, आप देख सकते हो। देखो कितना अच्छा कलर आया है ना। लीजिए फ्रेंड्स, मैं चाय ले आई। देखो आप देख सकते हो, आप देखो अच्छी है ना। और मेरी वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को नहीं भूलना। ओके, फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में। ओके बाय, टेक केयर। Dangerous, no I don't back down. Leave your heart laying on the ground.